बरसात के टाइम पे आपने बहुत लोगों को देखा होगा गाड़ी का शीशा खोल के गाड़ी चलाते हैं। चलो उनकी मर्जी है भाई, जैसे मर्जी चलाएं, लेकिन वो लोग भाई एक चीज ध्यान रखना, हमेशा शीशा उस साइड का खोलना जहां पर ट्रैफिक ना चल रहा हो, जैसे उस साइड। अब देखो मैं इस रोड पे हूँ, ट्रैफिक इधर से आ रहा है ना इधर को, जब से